देखिए अब हम एलपी ट्रक को फुल करने वाले हैं। ये देखिए मालिक है और ये रहा मेरा टैंकर। सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। कर होगा फिर इसको फुल करना। देखिए तो मुँह का जैसे इसको इसको भी फुल करना और ये ट्रक फुल इसका हो रहा है। देखिए इसका हाथ से इसको बहुत ज़्यादा फुल करना। देखिए इसका पेट जो है निकल रहा है, इसका यहाँ पर भी डालना।